और ये जंगली गिलहरी है, हमने भी नहीं जानते कि ये कैसी है। और देखिए हम लोग, ये जंगली गिलहरी है, पहाड़ी पे मिलती है। ये हमने से किसी ने आज तक नहीं देखी है। ये बिस्किट, किसी ने बिस्किट दे दिया है। ये देखिए जंगली गिलहरी, ये दुर्वाला के जंगलों में आप देख सकते हैं। चलो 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 आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, रास्ता जाम हो रहा है, रास्ता जाम हो रहा है। आ जाओ। ये तिरुपति में पाई जाने वाली जंगली गिलहरी। చెట్టుకే ఉంటుంది